हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। इन दिस वीडियो में आपको दिखाऊंगा जेब्रॉनिक का 5.1 होम थिएटर है। इसका मॉडल नंबर है BT6590 RCF। SD कार्ड वायरलेस होम थिएटर है दोस्तों। ये बहुत ही ज़बरदस्त होम थिएटर है। 4 इंची का स्पीकर है दोस्तों, इसमें देख ही सकते हो आप। करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। और ये मैंने फ्लिपकार्ट से 3100 रुपये के करीब बाय किया था दोस्तों ये। और करते हैं, इसकी पैकिंग भी अच्छी खासी है दोस्तों इसकी। और ये अपना मेन चीज़ बॉक्स है। और ये ऑक्स केबल के लिए, ये 5.1 स्पीकर के लिए इनपुट, और ये ऑन ऑफ स्विच था। और ये 4 इंची का स्पीकर है, और ये बटन्स हैं। और अपना यही है टोटल बॉक्स। और इसका अभी रिमोट निकालेंगे दोस्तों अपन। ये रिमोट्स है, और ये अपना ऑक्स केबल और वायरिंग वगैरह है। और कॉर्नर, रूम के कॉर्नर्स पे लगा सकते हैं स्पीकरों को। इनके होल्डर भी दिए हैं दोस्तों, देख ही सकते हैं आप। दिखाऊंगा, ये ऑक्स केबल है मेन अपना। होल्डर इसमें डले हैं पॉलीथिन में दोस्तों। और ये इसको टेस्ट करेंगे दोस्तों। बढ़िया होम थिएटर अभी भाई की जगह तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा। थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो। मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को